मेरे ही जैसों के कारण गंदा ये समाज है, मेरे ही जैसों के कारण आज होते सारे पाप है, मेरे ही जैसों के कारण नारी आज लाचार है, मेरे ही जैसों के कारण बढ़ता दुराचार है। मैं ऐसा ही हूँ यारो, मुझसे ज्यादा ना तुम बात करो, यदि मिलना चाहो मुझसे तो तुम भीतर अपने झांक लो। तुम झांको अंतर मन में, तुम सारे ही ऐसे दिखते हो, भीतर से मन के मेले हो, सब व्यर्थ दिखावा करते हो। तुम काली माँ के नाम पर पशु बलि दे देते हो और सारे मांस को साथ में सब मिल बांट के खाते हो। घर से भर के कचरे को तुम नदी में फेंक जाते हो, फिर लोटा भर के गंगा जल को घर में लेके आते हो। ये कैसी तुम्हारी नीति है, तुम जाने कैसे ज्ञाता हो ईश्वर को भी